السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو مختصر وقت میں مختصر اہم بات عرض کرتا ہوں اللہ کی طرف جو آدمی کسی کو بلائے جسے دائی کہتے ہیں تو اس کی بنیادی صفت ہے کہ اس کے اخلاق بہت اونچے ہونے چاہیے یہ بنیادی صفت ہے جسے قرآن میں کہا گیا تو اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اب بہت اونچے اخلاق پر ہے حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز بھی پڑھتے تھے اب تہجد بھی پڑھتے تھے اب حج بھی کرتے تھے اب غزوات میں بھی جاتے تھے روزہ بھی رکھتے تھے لیکن کسی چیز کو بھی قرآن نے اتنا ہائلائٹ نہیں کیا اخلاق کو کہا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹاپ اخلاق برتے ہمیں بھی ہم جس کو بھی دعوت دیں گے اس کے ساتھ اخلاق والا معاملہ ہم کریں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کئی ایسے لوگ آئے گا مکہ مکرمہ میں ایک عورت تھی اس کا نام تھا سارا گانا بہت اچھا گاتی تھی حدیثوں میں آتا ہے یہ جب غزوہ بدر ہو گیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف وہ گانے بھی گاتی تھی مجھے بھی کرتی تھی آواز اچھی تھی اس کی حدیثوں میں آتا ہے لیکن نبی کے اخلاق تو نبی کے اخلاق ہوتے ہیں جب سارے کے سارے مدینہ منورہ آ گئے غزوہ بدر ہو گیا سب کچھ کئی لوگ مکہ والے کے مارے بھی گئے جو کچھ بھی ہو گیا تو یہ فتح مکہ سے پہلے پہنچ گئی مدینہ منورہ جب مدینہ منورہ آئی تو مدینہ منورہ میں اعلان ہوا اعلان کیا آپس میں لوگوں نے باتیں کرنی شروع کی بھائی کچھ سنا تم نے کچھ سنا کرنا تو سارا آئی ہے مکہ والے جو سب پہچانتے تھے یہ سب جتنے تھے یہ پہلے اس کے گانے سنے ہوئے تھے وہاں مکہ مکرمہ میں سب کہتے تھے بھی سارا ارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ پتہ نہیں آپ کو معلوم نہیں ہے لیکن عام لوگوں میں چرچے ہو رہے تھے کہ سارا آئیے سارا آئیے مدینہ منور آئیے مدینہ منور آئیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ پتہ نہیں امہات المومنین کو کچھ پتہ نہیں یہاں تک کہ عورتوں کے ذریعے سے باتیں چلتے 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 امہات المومنین تک پہنچی امہات المومنین بھی پہچانتی تھی یہ قریش تھی وہ مکہ کے رہنے والی ہیں وہ بھی مکہ کے رہنے والی یہ حتیم جو ہے حتیم کے پاس وہاں اس کا خیمہ لگتا تھا رات کے وقت میں اور وہ گانا گاتی تھی اشعار جتنے بھی عمرہ والے آتے تھے بے ایمان دور سے تو پہلے سے اس کی قیمت وغیرہ دے دیتے تھے کہ فلاں رات ہماری فلاں رات ہماری فلاں رات ہماری رات پر آنے گانے سنانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں بھی آوازیں پڑتی تھیں آپ پوچھتے تھے مکہ میں بھی یہ کون ہے کہ آواز آتی ہے یہاں سے لیکن چونکہ ابھی اسلام سے اتنا عروج ہوا نہیں تھا اس لیے کچھ بول نہیں سکتے تھے یہ سارا مدینہ منورہ آ گئے جانتے سب تھے تو ماؤں نے تذکرہ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت کو سنا آپ نے نہ سارا آئیے کون سارا ارے وہ سارا جو گانا بہت اچھا گاتی تھی مکہ میں
अच्छा अरे यहाँ क्यों आई, खुदा ना खास्ता कहीं यहाँ कोई बिगाड़ पैदा ना करे, कोई अड्डा ना बनाए यहाँ मदीना मुनव्वरा के अंदर। ये बातें हुई आई है भाई, खत्म हो गई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद नहीं की भी क्यों आई है, क्या है क्या नहीं। आपके सामने तो माओ के जरिए से खबर आई, किसी साहबी के जरिए से या किसी बड़े आदमी के जरिए से तो खबर आई नहीं। आप खामोश रहते थे, आप उधड़बुन में नहीं पड़ते थे, दीप में नहीं जाते थे, क्या हुआ कैसे हुआ कुछ नहीं, खामोश रहे। एक दिन ऐसा हुआ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं मजलिस में और ये सारा जो है सबके सामने आपा बनकर आ गई, ओढ़नी ओढ़कर ये और कर। साहबा ने देखा, साहबा तो पहचानते थे कि पहले शिव की हालत में इन लोगों ने बहुत गाने सुन रखे थे। हाथी दिन ये बताया थे यमन के जो ये बदरी साहबी है, ये बहुत गाना सुनते थे और बहुत टिप भी देते थे, शिव की हालत में पैसा भी देते थे और गा और गा। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर उठाई हुजूर ने, अच्छा कौन है, तो हुजूर ने खुद ने कहा आम के सारा, तू सारा है। हाँ तो आपने जवाब पूछा जी से मुहाजिरा, ये अखलाक पर बता रहा हूं टॉप अखलाक। हालांकि हुजूर के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी हिजू में उसने जो है गाने गाए और बड़े खतरनाक गाने गाए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत के अंदर, सब पता है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। लेकिन क्या पूछ रहे हैं, जी थी मुहाजिरा हिजरत करके आई हो, नहीं तो कैसे इस्लाम लाने आई हो। इसलिए कि मक्का मदीना मुनव्वरा में कोई आता एक आदमी दो आदमी चार आदमी पांच आदमी ये अगर मदीना मुनव्वरा में आवे तो कोई लड़ाई के लिए नहीं आते थे। एक दो आदमी इतने बड़े जथे का क्या मुकाबला करेगा और एक औरत क्या मुकाबला करी। हाँ 100, 50, 100, 200, 300 हथियार लेकर आने तो समझा जाता था कभी ये लोग की बुरी नीयत से आए। ये देखा के लिए औरत आप सवाल कर रहे हैं जी इतनी मुहाजिरा हिजरत कर जाइए करोना मुसलमान बनने आई हो, फरमाना आपने फरमाया फिर क्यों आई हो, तो सारा ने कहा मैं इसलिए आई हूं कि बुढ़ापे ने डेरा डाल दिया, मेरी आवाज भी खराब हो गई, हड्डियां भी कमजोर हो गई, पीठ जो है ये भी थोड़ी सी झुकने वाली बन गई, बीमारियों ने मुझे घेर लिया और जितने मेरे कस्टमर थे यानी कि मेरा गाना सुनते थे पैसा देते थे वो कई लोग तो जो है मदर में मारे गए और जो बचे कुचे थे ये आपके पास आ गए सारे के सारे। साहब बैठे हुए थे कि जो बचे कुचे थे वो आपके पास आ गए, अब मेरे लिए रोजी रोटी का कोई इंतजाम नहीं रहा। तो आपने झड़का नहीं भाग यहां से क्यों आई है, बोले नहीं। आपने फरमाया अच्छे तो क्यों आई हो, फरमाया आज मेरी कुछ मदद करो, ये मदद लेने आई है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठे बैठे ऐलान किया हाँ हाँ जरूर जरूर मैं तेरी मदद करूंगा, जरूर मदद करूंगा। और कहा मैं मुसलमानों पर कोई बोझ नहीं डालूंगा, ये नहीं है कि मुसलमान तुम भी निकालो ना ना, मैं बन कुरैश जो है कुरैश मेरे घर वाले जिसमें हज़रत अली है हज़रत अब्बास है फजल इब्ने अब्बास हैं इन लोगों को कहूंगा कि कुरैश मेरे रिश्तेदार तुमको जमा करो। चुनांचे चादर बिछाई गई और कुरैश ने जो जो डालना था वो डाला, उम्मत मुमिनीन ने भी डाला, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी डाला और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ले सारा ये लेकर तू चली जा। ये अखलाक आज हमारे जमाने में होता तो अल्लाह माफ फरमाए अगर इस वक्त में जितने भी मामूली सा खाने में नमक भी ज्यादा पड़ जाए तो बीवी पर इतना गुस्सा होता है, अरे तूने नमक ज्यादा डाला यहां मिली है वो पर मत मिलना, इतना गुस्सा होता है। वर्मा सब मालूम है इसने ये किया ये किया ये किया ये किया, आपने जो खूब माल दिया ये दिया, जाओ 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 ले जाओ भक्त जाओ इन नकल आला खुल्क नजीम। फतेह मक्का के मौके पर उसके बारे में खास साहबा ने कहा कि इसे कत्ल कर दिया जाए, इसलिए कि आप इसने आपके खिलाफ बहुत यानी आपके खिलाफ बहुत बातें कही हैं, आपने फरमाया माफ कर दो। फिर मुसलमान हुई और बकरी में आकर दफन हुई,
हालात ऐसे चले कि बस में आता दफन हूँ। यही आते ना जुड़ी या जो अल्लज़ीन आमनु ला तत्तखिज़ु अदुव्वी व अदुव्वकुम औलिया तुल्कून इलैहिम बिल मवद्दा। ये आयत जो है ये सारा के बारे में नाज़िल हुई, क्योंकि सारा का राजी और वो सहाबी जो थे उनका बहुत ज्यादा ताल्लुक था हाशिम बिन बल्तान का, बहुत पुराना ताल्लुक। पुराना ताल्लुक का मतलब अब तो मुसलमान, ये तो मुसलमान है, बदली है, वो तो मुशरिका है, लेकिन पुरानी यादें जब वो निकलने लगी सारा तो हाशिम बिन बल्तान ने पूछा सारा मक्का मुकर्रमा कब जा रही है, बस एक दो दिन में जा रही है, अगर मेरा एक प्राइवेट काम है करूंगी, हाँ हाँ करूंगी, तुम कहाँ ठहरी हो, किसी का नाम लिया, नाम मुझे याद रहा नहीं, कोई यहूदी था, मैं वहां ठहरी हूँ, तुम वहां आ जाना, या हाथी उन्हें बोलता वहां पहुंच गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ पता नहीं, आपको कुछ पता नहीं, कई बातें हुई हैं दोनों, पर वहां पहुंच कर कहा बस प्राइवेट काम इतना है कि मेरा खत है तुम चुपके से मक्का के जो बड़े बड़े चौधरी है उनको दे देना, खत भेज दिया हाथ में बलता आ गए। अगर किसी को पता नहीं चले, अरे बहुत अच्छा, उसने अपने चोटी में छुपा लिया और हाथी में उल्टा आ गए मस्जिद के अंदर, किसी को पता नहीं कि चुपके से इन्होंने खत दिया है। और खत क्या था उसमें, खत में ये था कि फतेह मक्का की तैयारियां हो रही थी, तो सारा राज उन्होंने लिख दिया हाथियों ने बलता आ गए। ये आज राजो हजरत आप तो सारा का इकराम कर रहे हैं, ये कर रहा हूँ, ये हो रहा, लेकिन वो गई है कुछ लोगों को भेजो दिल्ली से खत मंगवा लो, चुनाज आपने बनवाया अभी मुझे कल औरत आई थी ना सारा, वो गई है और उसको कोई पकड़ के तो लाना तो नहीं है, लेकिन उसके पास जो खत है वो खत ले आओ। कौन तैयार है? हर तो दलील ने कहा मैं तैयार हूँ। दूसरा कौन तैयार है? फला तैयार है। तीन या चार सहाबी तैयार हो गए, उन्हें दौड़ाया, वो अपनी औरत की रफ्तार से जा रही थी, इन्होंने जाकर पकड़ लिया, भाई वो खत तुम्हारे पास, खत दे दो। मेरे पास तो कोई खत नहीं है, आयत नाज़िल हुई है, खत दो नहीं है। यहाँ तक कि आप देख जाओगे थोड़ा सा बहु सुबासा करके उसने कहा कि अच्छा ये खत दो, खत दे दिया। जहाँ खत दिया ये रवाना होने लगे साहबा, एक साहबी ने तलील से कहा कि अमीर साहब जरा खत खोल के देख भी लो, वही खत है जो लेके जा रही थी या पर पर्चा है, ये भी तो सकते हैं पर पर्चा हो, खत देखो, खोला साथी उन्हें बोलता था खत था, लाए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, हुजूर को दिया, हुजूर ने कहा था उसे कुछ छेड़ना मत, जाने देना मक्का, हमारा मतलब है खाली खत से, खत मिल जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मीद है हक अली ने दिया, अभी रोना पड़ के सुनो, हजरत अली ने पढ़ के सुनाया और आप सुनते गए और सर पर हाथ रखते गए, ओहो इन्ना लिल्लाह इन्ना इलैहि राजिऊन, इतना राज में मशवरा कर रहे थे और इसने खत लिख दिया। बुलाओ हाजिर ने बोलता, बुलाओ बकर को, बुलाओ अमर को, अखलाक समझा रहा हूँ, बुलाओ बला को, बुलाओ बला को, सारी सूरह जमा हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब हाजिर ने बोलता है तो आपने बनवाया ये खत तुम्हारा है, हाँ ये मोहर भी तुम्हारी है, हाँ ये दस्तखत भी तुम्हारे, हाँ तो आपने फरमाया भी ऐसा हमारा राष्ट्र खत तुमने कैसे भेजा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर को दिया पढ़ो, हज़रत उमर को दिया पढ़ो, हज़रत उमर ने जोश में आ गए, मुर्दी या रसूल अल्लाह नक्तुलो, हाँ मुझे हुक्म कर दे मैं कतल कर दूँ, आपने फरमाया नहीं ये बात नहीं। हुजूर ने सबके सामने पूछा ये हमारा राज तुमने कैसे लिखा और क्यों लिखा? हातिम ने बल्ता ने कहा कि हजरत मेरा कोई इरादा राज की इच्छा का नहीं था, मेरे भी बच्चे वहां, मैंने सोचा मक्का वालों पर जरा एहसान कर लूं, राज बता दूं कि मक्का मुकर्रमा फतह के लिए हम लोग आ रहे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं, जरा अपनी हिफाजत करना और साथ साथ में मेरे बीवी बच्चों की भी हिफाजत करना, मेरे बीवी बच्चों को तकलीफ न हो, इसलिए मैंने ये किया है। मैं तो क्या रसूल के राज का इच्छा करना ये मेरा मकसद नहीं था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। अब उमर जो है फिर से बोल कि हजरत नहीं आप मुझे हुक्म दे देंगे ऐसा कतल करो, आपने फरमाया नहीं,
तुम्हें याद नहीं है, ये बदरी है। और बदर वालों के बारे में कहा गया है कि तुमसे कोई भी चूक हो जाए तो अल्लाह ने तुम्हें माफ कर दिया है। ये अखलाक बरते, सारा के साथ भी अखलाक बरते, हाथी भी नहीं बलता के साथ भी अखलाक बरते, अपनों के साथ भी अखलाक बरते, पराये के साथ भी अखलाक बरते। ताइफ वाले आए मदीना मुनव्वरा, ताइफ वालों को कौन नहीं जानता, ताइफ वालों को कौन नहीं जानता, उनकी उनकी उनके धमार और उनके चौचले और उनके परेशान करना कुछ मारो मशहूर है। लेकिन जब ये इस्लाम लाने के लिए मदीना मुनव्वरा में आए तो मुगारक में स्वाबा जो है ये बकरियां चरा रहे, मुगारक में स्वाबा ने देखा जब तो बड़े लोग आ रहे हैं, बड़े तलवारें हैं और घोड़े भी जो है जीने सजी हुई है और ठाट के साथ आ रहे हैं। जब करीब आए मुगारे में से समझ गए, अरे ये तो ताइफ वाले, अरे तो ताइफ वाले। फौरन मुगारे में सब भाई रास्ते में वो कर मिले, या मुगारा या मुगारा, मुगारा कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो? ये फरमाया तो बस करे कया आदा बता वो मुबशर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मतलब तुम्हें भी खुशखबरी दे रहा हूँ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी सुनाने जा रहा हूँ। मैं बताऊँ तो सही क्या खुशखबरी, क्या ताइफ वाले आ गए, तलवारें लेकर आए लेकिन लड़ने नहीं आए, वो चार पांच छह आदमी हैं वो क्या लड़ेंगे, लेकिन ये अंदाजा है कि मुसलमान होने आए हैं इसलिए मैं हुजूर को खुशखबरी देने जा रहा हूँ। सिद्दीक अकबर ने कहा अल्लाह नहीं नहीं तू खुशखबरी मत देना, ये खुशखबरी मैं दूँ, मुझे ज्यादा खुशी होती कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर खुशखबरी दूँ। तू जा वापस और उनके पास जाकर नबी की क्या आदाब है, उनके मजलिस की क्या आदाब है, वो समझाता समझाता आ। बस चुनांचे सिद्दीक अकबर आए भागे भागे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, हाँफते काँपते, आपने फरमाया खैर, ये खैर है क्यों आए, ताइफ वाले आ गए। अच्छा ताइफ वाले आ गए, माशाअल्लाह, बड़ी खुशी खुशी की चीज थी। कोई मुल्क का सरबरा या कोई बहुत बड़ा दुश्मन या कोई बहुत बड़ा मुखालिफ वो जब इस्लाम कबूल करने आता और कहता है मुझे इस्लाम में दाखिल करो तो आदमी को फितरी खुशी होती, जज्बा पैदा होता है। अच्छा ताइफ वाले आए, आपने क्या जवाब दिया, भाई ताइफ वाले आए हैं, ताइफ वाले जरा कमरा ठीक करो, थोड़ा सा उनके लिए तरतीब बनाओ, खाने की तरतीब बनाओ, थोड़ा चादर वगैरह ठीक करो। ये किसके लिए कर रहे हैं, जिन्होंने इतना मारा था कि खून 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 हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गए, ये उनके लिए अखलाक बरत रहे। और वहां मुगारा ने सहाबा समझाते समझाते आ रहे हैं, देखो अल्लाह के रसूल है, अदब के साथ बैठना, तलवारें मस्जिद के बाहर रखना और पांव फैलाकर मत बैठना, और अदब उनका जरूरी है समझा। और वो क्या कहते थे, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है। बाल लोग होते हैं वो कहेंगे हाँ ठीक है, करना पड़ता कुछ नहीं, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, वो ऐसे ही कहते कहते आ रहे थे, हाँ ठीक है ठीक है। यहाँ तक के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आप बैठे हुए, अबू बकर बैठे हुए, उमर बैठे हुए, उस्मान अली सारा सारा मामला बैठा हुआ, ताइफ वाले आए। जब ताइफ वाले आए और ताइफ वालों ने आते ही सहाबा कहते थे मुगारा ने सहाबा ने जितना समझाया था एक बात भी उन्होंने नहीं मानी। अगर कहा था तलवार बाहर रखना, तलवार लेकर आ गए, नेजे बाहर रखना, नेजे लेकर आ गए। उन्होंने बताया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पांव मत फैलाना, आते ही तलवार धड़ाधड़ क्यों जमीन पर डाली और टेक लगाकर पांव फैलाकर बैठ गए। हुजूर ने क्यों बुरा नहीं कहा, आपने एक सवाल किया, भाई क्यों आए हो आप, जाहिर हो आदमी पूछेगा तो सही, आप लोग क्यों आए हो? कि फरमाया कि हम आए हैं कुछ आपकी बातें सुनने के लिए और आपकी हमारे पुरानी रंजिशें भी हैं जो भी है वो, लेकिन ये कल बात करेंगे, अभी तो हमारे लिए खाने का इंतजाम करो और हमारा खादिम मुकर्रर करो, और खादिम हमारे लेवल का होना चाहिए, ये नखरे दे। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, भाई बताओ कौन खिदमत करेगा उनकी, एक सहाबी तय हुई ये करेगा, नहीं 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 ये तो हमारे लेवल से नीचे का है। अच्छा ये आदमी ये भी हमारे लेवल से नीचे का है,
तो तुम किसको चाहते हो ये बताओ आपकी खिदमत के लिए। ये फरमाया खालिद इब्न सईद, ये बड़े ऊंचे घराने के खालिद इब्न सईद, खालिद इब्न वलीद नहीं, खालिद इब्न सईद उमरी, ये लड़का जो खड़ा है खालिद इब्न सईद ये हमारी खिदमत करेगा। आपने फरमाया खालिद इब्न सईद तुम्हारी ड्यूटी है, इनकी खिदमत करो और उनको खाना खिलाओ। और आपने मदीना में ऐलान किया इनके लिए खजूर लाओ, इनके लिए दूध लाओ, इनके लिए पनीर लाओ। ये किसके लिए कह रहे हैं? उन लोगों के लिए जिन्होंने सताया था। चला जो खालिद इब्न सईद खिदमत में लगे, इन ताइफ वालों ने बुलाया खालिद इब्न सईद को, खाना जो भी आएगा पहले तू खाएगा, उसके एक घंटे के बाद हम खाएंगे। हो सकता है कि पुरानी भड़ास निकालने के लिए खाने में जहर मिला दो, तो जहर का असर एक घंटे के बाद होता है। तो खालिद इब्न सईद कहते थे वो चट्टे चट्टे जरा पेट भर जाता है, दूध आने से पहले मुझे पिलाते, पानी आवे तो पहले मुझे पिलाते थे, खाना आवे तो मुझे खिलाते थे, रोटी आवे हर रोटी में से थोड़ा थोड़ा टुकड़ा मेरे सामने हो, भेजे 10 रोटी है इसमें से खाए, एक तरफ रख इसमें से खा, इसमें से खा, इसमें से खा, उसमें से रख पेट भर जाता था, फिर ये लोग खाते हैं ऐसे रखने वाले थे। चुनाव रिवायत में अब जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश, दूसरे दिन आप गए अखला ये फरमाया हाँ भी खतम बगन उतर गई, हाँ उतर गई, बताओ क्यों आए? ये लोग मुसलमान होने आए हैं लेकिन हमारी कुछ शर्त है। आपने फरमाया बताओ, ये फरमाया कि हम जो है 6 महीना को अल्लाह की इबादत करेंगे और 6 महीना बूतु की पूजा पाठ करेंगे। आपने फरमाया ये नहीं होगा, और अगर 9 महीना और 3 महीना तक हो, 9 महीना अल्लाह की इबादत, 3 महीना बूतु की, आपने फरमाया। आप उन्होंने कहा 10 और 2 कर लो, 11 और 1 कर लो, नहीं। ये कहा कम से कम इतने सालों से बुद्ध की पूजा पाठ की है, ये हम पूजा पाठ नहीं करेंगे तो बुद्ध हमसे नाराज हो जाएंगे, थोड़ा टाइम दे दो हमको, कर साल में 1 मरतबा हम खाली बुद्ध की पूजा पाठ करें। आपने कहा 1 घड़ी भी नहीं, 1 मिनट भी नहीं, इसकी इजाजत नहीं। बल्कि आपने जुमला कहा इन बुद्धों को तो तुम्हें तोड़ना पड़ेगा, ये आपने फरमा। अरे ना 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 ना, हम कैसे तोड़े, हम नहीं तोड़ेंगे। तो आपने फरमा कोई बात नहीं, तुम मत तोड़ना हम तोड़ेंगे। इस पर हुजूर ने तलीब भेजा ताई बुत तोड़ने के लिए, जाओ वहां जाकर तुम उसको तोड़ो, खत्म करो, ये बात खत्म हो गई। अगर एक शर्त और है बताओ, अगर शर्त यह है कि हम जो है नमाज नहीं पढ़ेंगे, ये रुकू करना, सद्दा करना, ये करना, वो करना, ये कैसा है? आपने एक जुमला फरमाया ला खैर फी दीन ला रुकू आफी, ला खैर फी दीन ला रुकू आफी, उस दीन में कोई खैर नहीं है जिसमें रुकू ना, नमाज तो पढ़नी पड़ेगी। तो उन्होंने कहा अच्छा तो नमाज पढ़ेंगे लेकिन फजर में ईशा की नहीं पढ़ेंगे, फजर में नींद बहुत आती है और ईशा में हमारी आदत है शराब वगैरह पीने की, तो जरा शराब वगैरह पी कर हम मस्त होकर सो जाते हैं, ये दो नमाजें भी। आपने फरमाया 5वीं नमाजें तुम्हें पढ़नी पड़ेगी। अच्छा ठीक है, अब वो लोग मुसलमान हो गए, ताइफ वाले मुसलमान होने के बाद वहां गए, यही ताइफ वालों में से महाजिब मोहम्मद इब्न कासिम पैदा हुए, और वही मोहम्मद इब्न कासिम ने यह हमारे हिंदुस्तान सिंध के अंदर काम किया, होते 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 आज अल्लाह ताला ने इस्लाम यहाँ तक पहुँचाया। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक थे, उसी वक्त अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सत्य का मामला कर देते, चले जाओ ये बात नहीं सुनते हम, ये मामला यहाँ तक न पहुँचता। इसलिए मैंने अर्ज किया ये बुनियादी चीज है अखलाक बरतना। अब हो रहा कि माँ जो थी मुशरिका थी और अब हो रहा मुसलमान, एक ही घर में दोनों रहते थे मदीना मुनव्वरा में, बाकी की शादी हुई अबू हुरैरा की, बहुत बाद में शादी हुई लेकिन घर मदीना का ये हाल ये था, एक चारपाई अम्मा की, एक चारपाई अबू हुरैरा की, और रात भर दोनों माँ और बेटे जो है आपस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल जवाब करते रहते,
ابو ہریرہ تعریف کرتے اور ماں جو ہے برائی کرتی، ابو ہریرہ تعریف کرتے ماں جو ہے برائی کرتی. ایک دن ماں نے کچھ سخت جملے کہہ دیے، ابو ہریرہ نے برداشت نہیں ہوا، بھاگے خود صلاح سلو کے پاس آئے، اگر میری ماں کے لیے بس دعا کر دیا، میری ماں کے لیے بس دعا کر دی. کیا ہوا؟ یہ کہا. آپ نے ہاتھ اٹھائے اور ایک جملہ کہا، اللہم اہد امتی ہریرہ، اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے، اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے. بس ابو ہریرہ کہتے ہیں میں بھول گیا، واپس آیا، ایک ہی کمرہ تھا، دروازہ بند اور پانی گرنے کی آواز آ رہی ہے. ماں نے پہچان لیا ابو ہریرہ آیا ہے، کہا محلن یا ابا ہریرہ. ابو ہریرہ ٹھہرنا آنا مت. میں درخت کے نیچے کھڑا ہو گیا. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میری ماں نے دروازہ کھولا، اپنی اوڑھنی وغیرہ ٹھیک کی، بال وغیرہ ٹھیک کیے، اور پانی پڑا ہوا تھا، اور دروازہ کھولتے ہی میری ماں نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. یہ اخلاق. ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے جو سنا، میں گھر میں داخل نہیں ہوا، واپس گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف فرماتے. ابو ہریرہ نے کہا کہ حضرت روتا ہوا آیا تھا اور ہنستا ہوا واپس آ رہا ہوں، کہ کیا ہوا؟ ماں مسلمان ہو گئی. شفقت. اس لیے یہ کچھ قصے میں نے بیان کیے ہیں. یہ اچھا، یہ تو میں نے مختصر بیان کی، میں نے میری کتاب بکھرے موتی میں اس قسم کے قصے بہت جمع کیے ہیں، ایک نہیں بہت جمع کیے. ایک گرفت کو معاف کر سکے، کوئی بات. ختم مکہ ہوا، اب اس دریا میں آ کر کہا کہ حضرت مجھے معاف. آپ نے فرمایا بالکل معاف. حضرت عباس نے کہا کہ حضرت ذرا تھوڑا سا چودھری جیسا ہے، تھوڑا اس کی عزت ہو، ایسا آپ اعلان فرمائے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من دخل دار ابی سفیان فهو آمین. ابو سفیان کے گھر میں کوئی داخل ہو جائے اسے امن، مت مارو. ابو سفیان بول پڑے، اگر میرا گھر تو چھوٹا سا ہے، کتنے لوگ آئیں گے میرے گھر میں، آپ تو بڑے آدمی ہیں، تو آپ دل کھول کر اعلان کیجیے. آپ نے فرمایا، من اغلق بابہ فہو آمین، اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اسے امن، مت مارو اس کو. ابو سفیان نے کہا کہ تھوڑا سا اور. آپ نے تیسری مرتبہ کہا، من دخل دار حکیم ابن حزام فہو آمین. یہ حکیم ابن حزام بہت بڑے زمیندار، بہت بڑا چودھری تھے، بہت بڑا بنگلہ تھا ان کا. من دخل دار حکیم ابن حزام فہو آمین، حکیم ابن حزام کے گھر میں جو آ جائے اسے امن. ابو سفیان نے کہا کہ اس کے بغلے میں بھی کتنے آئیں گے، مکہ میں تو مرد اور عورتیں بچے بھرے ہوئے ہیں. ذرا اور آپ نے فرمایا، من دخل مسجد الحرام فہو آمین، جو مسجد حرام میں آ جائے اسے امن. تو ابو سفیان نے کہا کہ حضرت کوئی بیچارہ گاؤں سے آتا ہوگا، جدہ سے آتا ہوگا، کوئی یہاں سے آتا ہوگا، مسجد حرام میں پہنچتے مار دے گا. تو فرمایا، من القى السلاح، جو اپنے ہتھیار کو ڈال دے اسے امن. حضرت اگر ہتھیار نہ ہوا تو اچھا کوئی بیٹھ جائے، میرے سامنے سے کوئی آ رہا ہے، بیٹھ گیا، چلو میں بیٹھ گیا، اسے امن. یہ اعلان سن کر یہ سارے کے سارے مکہ والے دنگ رہ گئے. کیا آدمی یہ؟ کون ہے؟ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کو کہا، ایک ایک کو ایک دفعہ بھاگ کے چلے گئے تھے، لمبا کتا ہے. بعد میں جب ان کی بیوی لے کر آئی تو کہا کہ حضرت یہ میرا شوہر بھاگ گیا تھا. آپ نے فرمایا، ایک نما بھی کیا چاہتے ہو؟ آپ کیا چاہتے ہو؟ تو کلمہ پڑھ لے مسلمان ہو جائے گا. کون ہے؟ ابو جہل کا بیٹا، جس کے بارے میں اعلان ہو گیا تھا، جہاں ملا قتل کرو. صفوان بن امیہ، جہاں ملا قتل کرو. عکرمہ بن ابی جہل، جہاں ملا قتل کرو. سب کو حضور نے معاف کر دیا. تو بھی معاف. کچھ لوگ صرف ایسے تھے، کچھ گنے چنے جو مقابلے پر آئے تھے، خالد بن ولید تھی، تو انہوں نے ان کو صرف مارا ہے، باقی کسی نے کسی کو نہیں مارا. یہ اخلاق پر تھے. اس اخلاق کی وجہ سے
सारा का सारा अरब जो है वो यार पकड़ गया है। कहने लगा कर इतना ऊंचा आदमी क्या किया उन्होंने हमारे साथ। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों दोस्त बुजुर्गों तीन बातें ध्यान में रखना, दाई के अखलाक बहुत ऊंचे होंगे, दाई शफीक होगा, इन्नी लकुम नासिहुन अमीन ये कहा नसीहत शफीक होगा, और तीसरा ये दाई सबके लिए अल्लाह के सामने दुआएं मांगेगा सबके लिए, अल्लाह उसको भी तो माफ कर, उसको भी माफ कर, उसको भी माफ कर, उसको भी माफ कर। चुनाचे हिंदा जो थी वो कहती थी कि जब उनको गया ऐलान कर दिया बंगाल में मैं तो मुसलमान हो गया, ये हिंदा बड़ी खतरनाक थी, उसने सबके सामने अबू सुफियान की मूछे पकड़कर अबू सुफियान की दी थी, तो इसने जो है वो और उनको पछाड़ा अबू सुफियान को और सारे मरीने के सामने कहा ओ मक्का के नौजवानों मेरे शौहर कतल करो, काला नंबर उत्तुलुल नसिमल अहमद ये काला नंबर नहीं सब कतल करो, एकदम इतने दिन हुजूर से लड़ते रहे आज ये करें तो हम दुनिया क्या कहते थे ए बच्चों इसकी बुढ़िया की बात मत मानना तो मर जाओ तू, इसकी बात मत मानना मेरी बात मानना ये अल्लाह के नबी है, बातें यही दादी मुसलमान हो गई। इसलिए तीन बातें मुख्तसर वक्त में अर्ज कर दी, अखलाक शफकत और रात को अल्लाह के सामने रोना करोगे इंशाल्लाह भाई, और ये दिन बगैर अल्लाह के ताल्लुक के दिन भी बगैर इल्लल्लाह के दिन भी बगैर चलने के बगैर जरूर लगाए दिन भी, इसके लिए खूब जिक्र का अहतमाम हो दुआओं का अहतमाम हो। और मैंने तीन नसीहतें की थी अभी असर के बाद बच्चों को, वही आपको भी करता हूँ, या अलम सिर्रको अल्लाह हमारा बातिन जानता है, वजह हमारा जाहिर भी जानता है, बया आलम मातूर हम जो करते हैं वो भी अल्लाह को मालूम है, छुपा हुआ नहीं है, अल्लाह के साथ अपना मामला क्लियर करो, अगर चुप हो जा रहे इस्तफार करो, इस्तफार का दरवाजा खुला हुआ है, सही आदमी सुन आता है 24 घंटा अल्लाह अपना दोनों हाथ फैला 24 घंटा إن الله يبسط يده بالليل لمصيب النهار ويبسط يده بالنهار لمصيب الليل رات میں اللہ ہاتھ پھیلاتے ہیں اور کہتے ہیں وہ دن کے گنہگار آ جائے تجھے معاف کر دوں، دن میں اللہ ہاتھ پھیلاتے ہیں اور کہتے ہیں اے رات کے گنہگار آ جائے تجھے معاف کر دوں، کیا بچا اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں، بلکہ بعض حدیث میں بھی کتابوں میں بھی لکھا ہے گناہ ہو گیا ہے، अब आदमी क्या कहता है ये कहेंगे अल्लाह मुझे माफ कर दो, तो उसने कहा ए अल्लाह आगे कुछ बोला नहीं दिल में क्या है मुझे माफ कर दे कहना, इसने कहा ए अल्लाह अल्लाह जवाब दे देगा माफ कर दिया करी इन अतैतनी लैलन कबीलतु इन अतैतनी नहारन कबीलतु तुम्हारी जमीन दिल माफ नहा وان اکلو کالا فراش کا پھر لے رات میں آئے گا میں تجھے قبول کر لوں گا، دن میں آئے گا تو میں تجھے قبول کر لوں گا، گھبرا مت چپ ہو گئے۔ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ نے بہت پیاری بات فرماتے ہیں، بیٹا ہم فرشتے نہیں ہیں کیا ہم سے گناہ نہ ہو، کیا بات ہے، اور ہم شیطان بھی نہیں ہیں کیا ہم توبہ نہ کریں، فرشتوں سے گناہ نہیں ہوتا اور شیطان جو ہے وہ توبہ نہیں کرتا، ہم تو انسان ہیں گناہ ہوگا فوراً توبہ کرو، جہاں گناہ ہو گیا گناہ کی مثال ہے جراثیم، گناہ کی مثال ہے جراثیم، اور توبہ کی مثال ہے تو اینٹی بائیوٹک، جراثیم آتے ہیں اینٹی بائیوٹک لیتے ہیں، بعض اینٹی بائیوٹک بہت ہائی لیول کی ہوتی ہے، ہم حج جو ہم کرتے ہیں مکہ مکرمہ میں تو ہمیں جو حج کراتا ہے وہ اللہ کا ڈرائیور ہوتا ہے علی الحیانی، اس نے ہمیں قصہ سنا ہے حج میں ہم بیمار ہو چکے، کئی لوگ نے آنکھوں کا آنکھوں کے ساتھ ہنسا مارا یہ بہت خراب ہے، تو ایک ڈاکٹر شریف مصری ہے یہ شاہی ڈاکٹر ہے، میں نے ان ساتھیوں سے کہا کہ ڈاکٹر شریف کو ذرا بلا لو، کوئی دوائی بہت دے دے مینا پہلا
और बुखार और सर्दी और नज़ला। डॉक्टर शरीफ आए और डॉक्टर शरीफ ने जो ये देखा ये देखा है देखा इंशाल्लाह अना अना जी को दवा सर के पहले में डरे हुए अना जी को दवा वो दवाई लेकर आए सिर्फ एक गोली लेकर आए जल्दी खा लो इंशाल्लाह। मैंने कहा ये गोली जो कहा हाँ कि हमारे यहाँ बादशाह वगैरह जो बीमार होते हैं हम ये गोली देते हैं एक गोली खाने से छह महीने से की बीमारी नहीं है। अरे नगर हमारे हिंदुस्तान में तो 15 गोलियां देते हैं यार सुबह इतनी खाना पसंद को इतनी खाना रात को इतनी खाना शाम को इतनी खाना हजारों बोलना है ये एंटीबायोटिक जो है बहुत हाई लेवल की और गैर मुश्किल है खा के कौन भी खा लो तुम आते हो जो वो खाई चाहिए चाहिए बुखार वगैरह ये कुछ बुखार वगैरह और बोले कि आप 8 महीने तक तो जवान रहेंगे इस साल का क्यों ये बड़े बड़े जितने आजीव हो उनको ये दवा देते हैं वहां से तो प्लान सकते हैं लेकिन इजाजत नहीं कर पाते तो लेते हैं की इजाजत नहीं हुकूमत की तरफ से हम तो डॉक्टर हैं अस्पताल के जिम्मेदार है। मैंने एक कोई कहा जैसे तेरे कबर गुना है जो है ये जरासीम है और कलमा जो है ये हाई लेवल का एंटर है चलावा जो हाई लेवल की एंटर है ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما غناه يا عبد الزلفيا तो वो इस्तग़फ़ार करे तो अल्लाह को गफूर रहीम पाएगा अल्लाह वाला करके माफ कर दूंगा तो घबरा मत तो माफी का मांग इसलिए अगर हम कुछ चूक हो जाए इसके लिए हमारे मसल क्या कहते हैं उठते बैठते अल्लाह माफ कर दे अल्लाह माफ कर दे अल्लाह माफ कर दे। बहुत खुशकिस्मत है वो आदमी कि हजरत के मैदान में उसके सामने अमाल में इस्तग़फ़ार करना ये उनके घर का मान अल्लाह माफ कर करोगे इंशाल्लाह। इसलिए ये मुख्तसर रफ्तार में मुख्तसर नसीहत की बातें की अल्लाह ताला आपको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए मुझे भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। फिर सुबह शाम की जो दुआएं हैं सुबह शाम के अस्कार हैं ध्यान के साथ आदमी पढ़े नमाज ध्यान के साथ पढ़े बताए कुरान मानने वाला अल्लाह की बात करता है आज इस तरीके से पढ़ो तो मजा आएगा करोगे इंशाल्लाह भाई। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهل فافعل بنا ما أنت أهل فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم لا ترد لنا خائبين اللهم لا تردنا حازمين اللهم لا تردنا حازمين بل ردنا الى ديننا ردا جميلا اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے بناؤ سے گزر فرما اے اللہ اس خاندان اس ادارے کو تو قبول فرما اے اللہ ہمارے یہاں آنے کو تو قبول فرما یہاں جتنے طرح نیک بندے آرام کر رہے ہیں نیک بندیاں آرام کر رہی ہیں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں اس سال کے حالت سے دنیا سفر ہوئے ہیں اے اللہ ان سب کی قبروں کو تو نور سے منور فرما ان کا درجات کو بدل فرما سر مردوں نے آرام نصیب فرما ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما ہمارے گاؤں میں آنے کو تو قبول فرما یہاں سے قیاس کو قبول فرما یہاں سے جانے کو قبول فرما اے اللہ اس قبر کی تو پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ دین اور دین کے لیے ہم سب کو زور اور دیر کے لیے قبول فرما اے اللہ اقوام عالم کی ہدایت کے فیصلے فرما برادران نسل کی ہدایت کے فیصلے فرما اے اللہ ہمارا کھویا ہوا دین ہمیں واپس دے دے ہمارا کھویا ہوا قرآن واپس دے دے ہماری کھوئی ہوئی عزتیں واپس دے دے کھویا ہوا دعوت کا کام واپس دے دے ہمارے اور ہمیں اور ہمارے قیام کے آنے والے نسلوں کو تیرے قرآن سے جوڑ دے تیرے دین سے جوڑ دے اے اللہ جو کچھ کہا گیا مجھ سے قبول فرما
जो कहने से रह गया उसे कबूल फरमा। हमें मांगना नहीं आता, मगर तुझे देना तो आता है। अपने कर्म से आता फरमा, अपने फसल से आता फरमा। ए अल्लाह, अगर आपने हमारा नाम सही और मेरे पक्ष में लिखा हो तो हमारा नाम उन्हें लिखे रखिए, और अगर आपने हमारा नाम शर्मी और पक्ष में लिखा हो तो हमारा नाम उनकी कैद से बिठा देना, और मैं लोगों को कैद में हमारा नाम लिख लेना। लिखना भी आपका काम है, मिटाना भी आपका काम है, लोहा कलम भी आपके पास है। पूरे सुरक्ष उसको कस्बे को तो कबूल भरमा देना, कुर्ब जवाब की बच्चियों को कबूल भरमा देना, कुर्ब जवाब के इलाकों को कबूल भरमा देना, पूरे यूपी को कबूल भरमा देना। अल्लाह, इस मजलिस में फरिश्ते भी मौजूद हैं और आसमान तक फरिश्ते भी फरिश्ते हैं। ऐसे मजलिस के फरिश्तों, हमारा रब हम पर उठा हुआ है, हमारे रूह के वरक को तुम मनवा दो, हमारे रूह के वरक को मनवा दो। अल्लाह, तुझे इंतहा मरकज का मामला फरमा। अल्लाह, तेरी मखलूक में से दुनिया में जो जहां परेशान हाल हो उनके परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह, जिसकी जो हाजत हो उसके हाजत का तो गैर तकफुल फरमा। अल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश को हम पर नसीब फरमा, और अपने फजल करम से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। जिसके दिल में जायज मुरादे हैं आपके असल में जायज मुरादों को पूरी फरमा कर उसमें खैर की शक्ला उसमें तक पैदा फरमा, और अपने फजल करम से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। सुभानअल्लाह रब्बिल अज़ीम इज्जत अम्मा यक़ूलून فسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.